एक जंगल में कई लोग अजीबोगरीब जानवरों के बीच फंस गए थे और बाहर जाने का रास्ता सभी ढूंढ ही रहे थे कि तभी उन्होंने कुछ हलचल सुनाई दी और पीछे मुड़ के देखा कि उनमें से एक आदमी को अचानक से एक बड़ी मकड़ी ने अपने बड़े पैरों से मार दिया और सभी लोग घबरा गए और दूर भागने लगे और बड़ी मकड़ी के ऊपर गोलियां भी चलाएं। तभी एक छोटी बच्ची डर के खड़ी रह गई, रोने लगी, से हमला करने ही वाली थी कि एक बूढ़े आदमी ने बच्ची को बचाया और अपने बड़े पैरों से आदमी को बड़ी मकड़ी ने मार दिया और बूढ़े आदमी ने हाथ में लिए बम से मकड़ी को मार डाला। लड़की के पैर में चोट लग गई थी। समुद्री राक्षसों ने अचानक से लोगों पर हमला कर दिया और एक लड़की और आदमी को खा लिया और सभी लोग घबरा गए। और जंगल में भटकी हुई दो लड़कियों पर अचानक से एनाकोंडा ने पीछे से हमला कर दिया और एक लड़की घायल हो गई और चालाकी से दूसरी लड़की ने चाकू से एनाकोंडा पर हमला किया, लेकिन चाकू का टूट गया और एनाकोंडा को असर नहीं पहुंचा और लड़की को पकड़ लिया।